अबाबील की एक खसूसियत ये भी है कि जब इसकी आंख निकल जाए तो दोबारा दूसरी आंख पैदा हो जाती है। चमगादड़ अबाबील के साथ बड़ी अदावत रखती है। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जब अबाबील के यहाँ बच्चे की पैदाइश होती है तो ये अपने घोंसले में अजवाइन के पौधे की लकड़ियां रख देती है और इन लकड़ियों की खुशबू की वजह से चमगादड़ इसके घोंसले के करीब नहीं आती और इसके बच्चों की जान महफूज रहती है।